बच्चों के खर्राटे नॉर्मल नहीं। बहुत से पेरेंट्स सोचते हैं कि बच्चों के खर्राटे लेना एक सामान्य बात है, लेकिन हर खर्राटा नॉर्मल नहीं होता। अगर बच्चा सोते समय जोर जोर से खर्राटे लेता है या बार बार करवट बदलता है या मुंह खोलकर सांस लेता है, तो यह एडिनोइड या टॉन्सिल के बड़े होने का भी संकेत हो सकता है। ऐसे बच्चों को दिन भर थकान रहना, चिड़चिड़ापन रहना या पढ़ाई में ध्यान केंद्रित करने में भी समस्या हो सकती है। समय पर जांच एवं सही इलाज बच्चों की नींद एवं स्वास्थ्य दोनों को बेहतर बना सकता है। अपने बच्चों के खर्राटों को नजरअंदाज बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि अच्छी नींद ही अच्छी ग्रोथ की शुरुआत है।